चल में चल तो के में। आप सबको मेरी और मेरे पूरे हमारे खानदान की ओर से आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाए अल्लाह तला ऐसी सबको बदौलत दे कि आप बहुत सुखी रहे बहुत संतुष्ट रहे और एक ही कहना चाहता हूँ मैं क्या प्रचार के लिए नहीं आया हमेशा ये शाही मस्जिद है ये छत्रपति शिवाजी महाराज ने उस वक्त उस वक्त बनाई थी इसलिए मानी थी कि उनके इतने सैनिक थे उसमें कभी उन्होंने भेदभाव किया नहीं। सर्वधर्म समाव की संकल्पना जो थी उन्होंने आप जानते हो उनके जो शिलेदार थे तो खाना ये खाना वो खाना ये जितने उनके जो सब अंगक थे उनप से ज्यादा तौर से तो मुस्लिम समाज के थे एक पता नहीं चलता भगवान कि जाने के रास्ते अलग है कोई ये धर्म मानता है कोई ये धर्म लेकिन जाना तो उधर ही किसी ने ना ना धर्म धर्म क्रिश्चियन ना इस्लाम ने मतलब जितने धर्म है उन्होंने कभी कहा नहीं कि आप ऐसा करो वैसा करो उनके स्वार्थ के लिए उनको कुछ फिक्र नहीं का क्या होगा उनका क्या होगा लेकिन उनके स्वार्थ के लिए उनके स्वार्थ के लिए वो सब चाहे ये टूट जाए ये टूट जाए जाति जाति धर्म में दरार हो जाए लेकिन मेरा तो अच्छा रहा ये उस वक्त की संकल्पना थी जब छत्रपति शिवाजी आपकी संकल्प इतना ही कहना चाहू की हर लोग हर कोई लो, जब खुद के स्वार्थ के लिए जब खड़ा रहता है तो कहता है कि यहाँ के नहीं ये वो यहाँ के नहीं ये यहाँ के नहीं तो कहा के वो तो ये जो मस्जिद बनाई गई तब आप में से मेरा इसमें मेरे मैं भी शामिल हूं अपने किसी का जन्म नहीं हुआ था उस वक्त के जिन्होंने इस देश में अतिक्रमण किया जिन्होंने ये किया वो अलग थे लेकिन हर हाँ चीज में महाराज छत्रपति शिवाजी महाराज सब जगह सब जाति धर्म का पालन किया उनका आदर किया उनके आ, पूजा पाठ जो है वो तो वैसे ही चलने चाहिए ऐसा आदेश और उसके मुताबिक उनका कुटुंब में एक घटक मैं कभी कभी सोचता हूँ कि क्या मैंने इतनी बड़ी पुण्य की रही कि आज इस घराने में मेरा जन्म हुआ लेकिन एक चीज मैं कहता हूँ कि जब तक हूँ तब, तब सबके लिए मतलब आपके लिए कोई दूसरे जमात जाति माला काय की सर्व धर्म समभाव ही संकल्पना माझ्या मनात मला काय घेणं आणि ज्या ज्या वेळेस त्या ठिकाणी केव्हाही मदत लागेल आपण मला सांगा त्याचबरोबर जर शेजारी मी ईर्षा कुठे ईर्षात बहिणीला सांगितलं म्हटलं ईर्षा नासिर आणि तुम्ही सगळे मंडळी तुम्ही पसार इथं जी जागा आहे तिथं एक मोठ जागा आमची येऊन काय करा तिथ त्या जा जागेत जा एक चांगल्या प्रकारचं म्हणजे काय म्हणतात लायब्ररी झाली पाहिजे लोकांचं हे झालं पाहिजे त्यासाठी जे येणारे जे मुलं आहेत आधी तरुण आहेत फार वाचन करत नाही त्यांना काय केलं पाहिजे काय नाही केलं पाहिजे त्यानंतर आजचं केंद्र तिथं निर्माण केलं पाहिजे अशा बाबतीत ना आपण सगळ्यांनी प्रयत्न करूया आणि खरोखर कर, आज आपल्या सगळ्यांच दर्शन झालं